قولنا ولاكم وطلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين باعث الأنبياء والمرسلين نحمده ونستعينه ونتوكل عليه ونؤمن به ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله واحد أحد فرد صمد لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. ونشهد أن محمد صلى الله عليه وآله عبده المنتجى ورسوله المرتضى أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ونشهد أن أمير المؤمنين وأولاده المعصومين أئمة وحجج الله خلفاء الله على أرضه وحجج الله على عباده. ونشهد أن ما جاء به نبينا صلى الله عليه وآله حق ثم الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أشرف الأولين والآخرين المخاطب بطه وياسين مولانا وسيدنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المدنومين. عباد الله يا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فاتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون كما قال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وأعلموا أن الدنيا دار فناء والآخرة دار بقاء اليوم عمل لا حساب وغد حساب لا عمل فاستعدوا للبيت الوحدة وللبيت الغربة وللبيت الوحشة واعلموا أن الموت حق ما قال الله تبارك وتعالى كل نفس ذائقة الموت. فقال الله تبارك وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم أفمن أساس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أساس بنيانه على شفا جرف هار. صلوات بن محمد وعلى بندگان الہی اولاً اپنے آپ کو اور اس کے بعد آپ بزرگواروں کو نصیحت و وصیت کرتا ہوں اپنے کو آپ کو یاد دلاتا ہوں تقوی الہی. جیسا کہ خالق کائنات پروردگار عالم کا مطالبہ ہے قرآن پاک میں کہ میرے بندے میں نے کتنی نعمتیں دی ہیں کتنا کمال دیا ہے کتنا جمال آپ کو دیا ہے کس مقام پر پہنچا دیا. اب میرا ایک مطالبہ ہے اتقوا اللہ بس تقوی اختیار کروں. اس کائنات میں یقیناً پروردگار عالم نے جو ہم سے مطالبہ کیا زندگی گزارنے کے لیے بہترین قانون وہ ہے تقوی. تقوی کس سے کہتے ہیں؟ تقوی کوئی بڑی مصیبت نہیں بلکہ تقوی عزیزان گرامی اتنا اہم ہے ہماری زندگی میں کہ الحمدللہ جب ہم کوئی عمارت بناتے ہیں تو عمارت بناتے وقت چاہے بلڈنگ بنانا ہو چاہے ٹاور بنانا ہو چاہے کوئی چیز بنانا ہو پہلے ہم دیکھتے ہیں بنیاد کتنی مضبوط ہے. دنیا میں ہر انسان جب اپنے مکان کی بنیاد رکھتا ہے پہلے دیکھتا ہے کہ جس چیز پر میں بنیاد رکھتا ہوں یہ مضبوط ہے کہ نہیں. کوئی کٹے ہوئے کنارے پر اپنے مکان کی بنیاد نہیں رکھتا، کوئی ریت کی نیو پر اپنے مکان کی بنیاد نہیں رکھتا. کٹا ہوا کنارا جہاں سے زمین ادھر ادھر چلی جائے اس پر کوئی بنیاد نہیں رکھتا اپنے مکان کی. اسی طرح خالق کائنات پروردگار عالم ہم سے سوال کر رہا ہے، پوچھ رہا ہے بتا تمہیں بتاؤ جب تم مکان بناتے ہو تو تم بنیاد کتنی مضبوط تلاش کرتے ہو. اب تم سے ہم سوال کرتے ہیں جب تمہیں اپنی زندگی کی عمارت بنانا ہے، جب تمہیں اپنی زندگی کی بلڈنگ بنانا ہے اس کی بنیاد کس پر رکھو گے؟ کیا کٹے ہوئے کنارے پر رکھو گے، ایسے کٹے ہوئے کنارے پر جو بھاگ رہی ہو زمین اور گر جائے گا مکان؟ نہیں، بلکہ مضبوط ہونا چاہیے بنیاد. وہ بنیاد کیا ہے؟ تقوی الہی. قرآن ہم سے پوچھتا ہے افمن اسس بنیان ہو، کیا وہ بنیاد مضبوط ہے جس کی بنیاد تقوی پر ہو
या वो बुनियाद मजबूत है जिसकी बुनियाद कटे हुए किनारे पर हो। नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह हर इंसान यही जवाब देगा, मेरी ज़िंदगी की इमारत, मेरी ज़िंदगी की बिल्डिंग इतनी मजबूत हो, उसकी नींव मजबूत हो, उसकी बुनियाद मजबूत हो, और है वह तकवा। लिहाजा हर इंसान के लिए तकवा ज़रूरी है। इस कायनात में कोई ऐसा इंसान नहीं जो तकवा का मुतलाशी नहीं, जता तकवा का कायल नहीं। हर इंसान तकवा के पीछे पीछे है, अलबत्ता तरीक़े अलग अलग हैं। तकवा क्या है? बज़ाहिर यही कहा जाता है अल्लाह से डरो, कि भाई अल्लाह कोई खुदा न खास्ता कोई नुकसान वहाँ पहुँचाने वाला है कि उससे डरा जाए। इसलिए डर वहाँ होता है जहाँ ख़तरा हो। तो खालिक कायनात जो रहीम है, जो करीम है, जो हमारा खालिक है, जो हमारा मालिक है, उसे डरने का मतलब क्या है? डरो इत्तकुल्ला ना अज़ीज़ाने ग्रामी, असल में यह अरबी लफ्ज़ है, ये निकला है वक़ा से। वका के माने ये है कि दुनिया में कोई भी ऐसा इंसान देखिए, किसी को भी देखिए आप, जिसके पास कोई सरमाया होता है उसकी हिफाजत का इंतज़ाम करता है। बताइए, अगर किसी के पास 100,000 रुपया है क्या सड़क पर रखेगा? किसी के पास सोने का जेवर है क्या खुला रखेगा? जो जितना कीमती सरमाया होता है उसकी हिफाजत के लिए उतना ही इंतज़ाम किया जाता है। इसको कहते हैं वकाया, इन्हें बचाना। जो तुम्हारे पास सरमाया है उसकी हिफाजत करो। आज किसके पास 10 लाख रुपया है, 20 लाख रुपया अपने घर में रखता नहीं, रखता है बैंक में। क्यों? कोई चोर ना आए, कोई डाकू ना आए, कोई रहजन ना आ जाए। तो तुम इस सरमाए को, तवज्जो सुनिएगा, इस सरमाए को आप महफूज रखने के लिए बैंक तलाश करते हो, खजाना तलाश करते हो, ताले लगाते हो, तो असली सरमाया जो हमने तुमको दिया है उसकी हिफाजत करो, उसी का नाम है तकवा। जो सरमाया लेके इंसान आता है इस कायनात में, देखिए इल्म बाद में हासिल करता है, इबादतें बाद में करता है, नमाज बाद में पढ़ता है, रोज़ा बाद में रखता है, लेकिन कौन सा सरमाया लेके आप आते हैं? इसीलिए हदीस मुबारक में है कि फुतुवत के माने ये है, जवान मर्दी के माने ये है, शुजात के माने ये है कि जैसे मैंने तुमको नफ्स दिया वैसे ही नफ्स वापस कर दो। जैसे मैंने तुमको इस कायनात में भेजा, बताइए कैसे भेजा? हमारे बच्चों को इल्म के साथ, इल्म यहाँ हासिल करते हैं आप, इल्म की भी हिफाजत ज़रूरी है। और जितनी भी सरमाया आपके पास सरमाया है, नहीं, जब आप किसी बच्चे को देखते हैं कहते हैं कितना मासूम बच्चा है। यानी क्या मतलब? हम इस दुनिया में इस्मत की दौलत लेके आते हैं, तहारत का सरमाया लेके आते हैं। आपका हाथ बड़ा पाक है, आपकी आँखें बहुत पाक हैं, आपके पैर बहुत पाक हैं, आपने तवज्जो फरमाया, आपका वजूद बिल्कुल पाक व पाकिज़ा होता है। बस अल्लाह आवाज़ देता है, देखो तुमको मैंने इस दुनिया में भेजा, ये आँखें कितनी पाक हैं, इनको पाक रखो, ये है तकवा। हाथ दिए मैंने तुमको दुनिया में भेजा, इन हाथों को पाक रखो, ये है तकवा। पैर दे दिए, इनको पाक रखो, ये है तकवा। इन्हें तकवा के माने यही इत्तकुल्लाह, ने खुदावंद आलम ने जो तुमको सरमाया दिया है, तुमको नियामत दी है, उसकी हिफाजत करते रहो। सलावात भेजिए बर मोहम्मद वाले। आप बताइए, तकवा कोई मुश्किल है? कोई मुसीबत है? नहीं, उस सरमाए की हिफाजत करना है जो आपके पास है। आप तहारत वाले हैं, आप पाको पाकिज़ा, आपकी फिक्र भी पाक होनी चाहिए, आपकी आंखें भी इसी पाकिजगी के लिए, इसी तहारत के लिए तमाम कवानीन बनाए गए हैं। जितनी भी इबादतें हैं वो सिर्फ इसीलिए हैं क्या आप उस सरमाए की हिफाजत कर सकें जो अल्लाह ने आपको सरमाया दिया है। देखिए, वुजू है तो तहारत है, यानी वुजू करो, ये तो ज़ाहरी तहारत है कि जब मुंह पर पानी डालोगे तो इसका एहसास रखोगे कि हमें इस मुंह से खुदा के पास जाना है, ये तकवा। और नमाज क्या है? इन सलात तन्हा अनिल फहशाए वल मुनकर, नमाज आपको बचाती है बुराइयों से, ये भी तकवा है। ये तमाम चीज़ें, जितनी इबादतें हैं, ये उस सरमाए की हिफाजत के लिए हैं जो सरमाया आपको अल्लाह ने दिया है। इसी सरमाए को महफूज रखने को तकवा कहते हैं। लेकिन बहरहाल इसके लिए असलहा होना चाहिए। सबसे बड़ा दुश्मन है हमारा शैतान, हमारा सबसे बड़ा दुश्मन जो है शैतान है, वही रहजन है। इसलिए कुरान मजीद ने पहले ही आवाज़ दी, अलम अहदलिकुम या बनी आदम अल्लाह तअबुदु शैतान, ऐ बनी आदम क्या आप नहीं जानते, आपने अहद पैमान किया, तुम शैतान की इबादत न करो, इन्नहु लकुम अदुवुन, ये सबसे बड़ा दुश्मन है, ये रहदन है, ये लुटेरा है, ये ढाकू है, ये तुम्हारे सरमाए को ज़ाया करेगा।
कभी कभी तुम्हारे मुंह में मामूली से चॉकलेट रख देगा, तुम्हारी आंखों की किस्मत भी ज़ाया करेगा, तुम्हारे हाथों की किस्मत भी ज़ाया करेगा, तुम्हारी जुबान की किस्मत भी ज़ाया करेगा मामूली से लज्जत में। फिर तो इस दुश्मन के मुकाबले में बताइए आपके पास कौन असलाह है, कौन असलाहा है, कौन सा हथियार है जिससे आप अपने इस्मत और तहारत की हिफाजत कर सकें। तफसील में जाना नहीं, ये खुतबा है, पर इशारा करना है कौन सा असलाहा है। अरे हम अपनी तरफ से असलाह बनाएंगे, पता नहीं कि हम शैतान को मार सकें या न मार सकें। लिहाजा खुद उस शैतान ने कहा कि देखो याद रखो मुझे कोई काबू में नहीं कर सकता, हर एक को काबू में करूँगा, लेकिन बहरहाल एक जगह मेरा बस नहीं चल सकता है। जब खालिक कायनात परवरदिगार आलम ने शैतान को अपनी बारगाह से निकाल दिया, रुंदे बारगाह कर दिया, निकल जा तू रजीम है, कहा भाई निकल जाऊंगा मगर मेरे परवरदिगार याद रख, फभी इज्जत तेरी इज्जत की कसम खा के कह सकता हूँ और कहता हूँ लउग्वियन्हुम अजमईन, सबको सब गुमराह करूँगा, सबको बर्बाद करूँगा, सबकी इज्जत ज़ाया करूँगा, सबका नामो ज़ाया करूँगा, सबके लिए मैं लुटेरा बनाऊँगा, हर जगह मैं कामयाब हो जाऊँगा तेरी इज्जत की कसम, इल्ला इबादकल मुखलसीन, मगर वहाँ मेरा कोई बस नहीं चलेगा जहाँ खलूस और इखलास होगा। तो शैतान ने खुद इस बात का इकरार किया है कि मैं हर जगह बंदे को पछाड़ूंगा, हर जगह बंदे को कमज़ोर करूँगा, मगर उस बंदे पर मेरा कोई बस नहीं चलेगा जिसके पास खलूस हो, जिसके पास अखलास हो। देखिए खलूस क्या है, ये अखलास क्या है, ये कोई बड़ी बहरहाल परेशानी नहीं। आप बहरहाल कहते भी हैं जब आप मुर्दे को गुसल देते हैं, कहते हैं पहला गुसल काहे का है, आबे सदर का है, दूसरा काहे का है, आबे काफूर का है, तीसरा काहे का है, आबे खालिस का, यानी जिसमें कोई मिलावट न हो। तो जहाँ मिलावट नहीं, अगर सिर्फ खालिस है, ये आँखें खुदा के लिए, कान खुदा के लिए, हाथ खुदा के लिए, आप देखते हैं तो खुदा के लिए, आप सुनते हैं तो खुदा के लिए, ये है इखलास, ये है खलूस। एक सलावात भेजिए बर मोहम्मद आज दुनिया परेशान है, हर एक कहता है औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। अरे कहने से आप शैतान पर काबू नहीं पा सकते हैं। अगर आप शैतान को पटक देना चाहते हैं तो जो भी कदम उठाइए खुदा के लिए, खालिस खुदा के लिए, चाहे वो इबादत हो, चाहे मामलात हो, चाहे तिजारत हो, चाहे ज़िराअत हो, चाहे शादी हो, चाहे गम हो। और अल्हम्दुलिल्लाह आज जितनी इबादतें आप बजा लाते हैं, यानी ये आज़ादारी है, ये मातमदारी है, खालिस। आप देखिए अगर आपके पास अखलास है, आप शैतान को पटक देंगे, शैतान उस इंसान को पटक नहीं सकता। चनांचे यही तरीका है, बहरहाल शैतान भी वही तरीका इख्तियार करता है जो अवाम में राज होता है ज़माने गुज़श्ता में, जनाब मूसा आला नबीना वालेही सलाम के ज़माने में। सलावात भेजिए बर मोहम्मद अल्हम्दुलिल्लाह। आप मुतवज्जह हैं जनाब मूसा आला नबीना वालेही सलाम के ज़माने में, जब जनाब मूसा को नबुवत का ऐलान, इन्हें नबुवत का मनसब मिला तो दरक से बातें होने लगी। लिहाजा बनी इसराइल का इसका अकीदा था कि दो दरख से बातें होती हैं, या अल्लाह होता है या अल्लाह बातें करता है। चनाचे मूसा से बातें की, दरख से बाला आप अल्हम्दुलिल्लाह वाकिफ़ हैं। चनाचे शैतान ने भी यही तरीका इख्तियार किया कि हम कैसे गिरा देंगे इन बंदों को। वो भी आया, वो भी दरख्त में बैठ गया, आवाज़ दी मैं तुम्हारा रब हूँ। जैसे जनाब मूसा के लिए कहा गया था ना रब कल आया मैं तुम्हारा रब हूँ, तुमने साल में मान लिया, तो अब दोबारा आ गया मैं तुम्हारा रब हूँ। इसका मतलब यह है शैतान भी वही रास्ता इख्तियार करता है ना, जो अकीदा बन जाता है, जिस पर इंसान को यकीन होता है। लिहाजा अपने यकीदे पर नज़र रखना पड़ता है। चुनाव शैतान ने आवाज़ दी मैं तुम्हारा रब हूँ, आओ मांगो जो कुछ मांगना है, मांगो जो कुछ मांगना है। लिहाजा मेरे अजीज़ों, मेरे दोस्तों, ज़रा सोचा कीजिए जब आप कुछ कहेंगे, जब कोई कदम उठाएंगे, इसमें देखिए लिल्लाहियत है कि नहीं, खलूस है कि नहीं। बहरहाल एक आबिद था, उसने कहा अच्छा ये शैतान आ गया, इसने लोगों को गुमराह किया, लोगों को बर्बाद किया, लोगों को रास्ते से इन मुनहरिफ कर रहा है। लिहाजा उसने बड़ा सा तब्र उठाया, बड़ा सा कोई सामान उठाया कि मैं इस दरख्त को गाड़ दूंगा, मैं नहीं रखूंगा दरख्त को। क्यों? इसलिए इसमें शैतान है। अल्लाह ने सिर्फ मूसा से बातें की है, अब किसी से बातें नहीं होंगी दरख्त में, यह शैतान है जो लोगों को बहका रहा है। चला ये तब्र लेके
जैसे आबिद चला तब्र लेके दरख्त को काटने के लिए, शैतान सामने आ गया। कहा कहाँ जा रहे हो? कह रहे साहब मुझे दरख्त को काटना है। कहा क्यों? कहा इसलिए इस दरख्त की वजह से लोग गुमराह हो गए, क्योंकि लोग वैसे ही समझते हैं जैसे जनाब मूसा के लिए बातें हो रही थी। शैतान ने कहा मैं काटने नहीं दूंगा। आबिद ने कहा मैं काट के रखूंगा। शैतान ने कहा क्यों भाई, तुम कौन हो? मैं काटने नहीं दूंगा। बहरहाल आबिद ने कहा बहरहाल मैं काट के रहूंगा। अब आपस में हाथ मिल गया, लड़ाई शुरू, झगड़ा शुरू। जब हाथ में मिल गया आपस में, अब लड़ने लगे तो आबिद ने उसको फौरन उठा के पटक दिया। तो शैतान के सीने पर सवार हुआ आबिद। जैसे शैतान के सीने पर सवार हुआ आबिद, तो उसने बहरहाल छुरा उठाया। तब उठा के बताओ, शैतान ने कहा भाई फायदा क्या है तुमको मुझे मार डालने से? देखो मैं भला, मुझे छोड़ दो आप, मैं भला कमज़ोर हूँ, मैं तुमको बेहतरीन तरीका बताऊँगा, तुम इससे बेहतर इबादत कर सकते हो। कहा कैसे? कहा देखो मैं तुम्हारे मुसल्ले के नीचे पैसा रखूँगा, वही गुरबा में तकसीम करो, गरीबों में बांटो, हॉस्पिटल बनाओ, इधर जाओ उधर जाओ, कहते भी हैं ना अरे खिदमत खलक में ज़्यादा ज़्यादा सवाब है, ये करो वो करो, पैसा मैं रखूँगा, गरीबों की मदद करो, बेवाओं की मदद करो। उसने भी सोचा हाँ दरख्त काटने से फ़ायदा है क्या, इधर 10 आदमियों का फ़ायदा होगा, 10 घर आबाद होंगे, 20 घर आबाद होंगे, हमारी परेशानी क्या है, हमको भी कुछ मिलेगा, दरख्त काटने से क्या होगा, सूख जाएगा। चलो ठीक है भाई, आपकी बात बहुत अच्छी है, लिहाजा मुसल्ले के नीचे शैतान पैसा रखने लगा। 2-3 दिन 10 दिन हो गए, अब पैसा बंद। वो भी लेते थे, तकसीम करते थे, खुद भी खाते थे, दूसरे को भी देते थे। अब 1 हफ्ता हो गया तो पैसा बंद। ऐसे पैसा मुसल्ले के नीचे नहीं है। फिर तब्र उठा के चला, यही आप चला तब्र लेके, यही ये चला दरख्त, मुझे दरख्त काटना है, मुझे दरख्त को गिराना है। आप चला, शैतान सामने आए। कहाँ जा रहे हो? कहा मुझे दरख्त को काटना है। कहा क्यों? कह रहे उससे लोग गुमराह हो गए, लोग जो है दरख्त को खुदा मानने लगे। शैतान ने कहा मैं काटने नहीं दूंगा। आबिद ने कहा मैं काट के रहूंगा। शैतान ने कहा मैं काटने नहीं दूंगा। फिर लड़ाई शुरू, फिर झगड़ा शुरू, फिर हाथ मिल गया। अब जो हाथ मिल गया तो शैतान ने उठा के पटक दिया आबिद को। उस मरतबा आबिद ने शैतान को पटक दिया था, यहां शैतान ने आबिद को पटक दिया। आबिद शैतान को देखा, अरे भाई ये बता तुम्हारे पास इतनी ताकत कैसे आ गई 1 हफ्ते में? भाई ताकत अगर पैदा भी होगी उसमें वक्त लग जाएगा, 1 हफ्ते में तुम्हारे पास इतनी ताकत कहाँ से आ गई? उस दिन तो मैंने पटक दिया था, आज तुमने मुझे पटक दिया। तो शैतान ने कहा मुझ में ताकत नहीं आ गई, तुम कमजोर हो गए हो। बंदगानी इलाही अपने को मजबूत कीजिए। तकवा इसी को कहते हैं जो अपने को मजबूत करेगा, जो अपने को मजबूत करेगा। चनाचे उसने कहा शैतान ने मुझ में ताकत नहीं, तुम कमजोर हो गए। कहा कैसे? कहा उस दिन जो चले थे दरख्त काटने के लिए खुदा के लिए, खलूस था, इखलास था, लिहाजा तुमने शैतान को पटक दिया, सबसे बड़े दुश्मन को पटक दिया, मगर आज तुम उसके लिए नहीं चले हो खुदा को राजी करने के लिए, लोगों को बचाने के लिए, आज पैसे के लिए चले हो, लिहाजा आज मैं कामयाब हो गया। तो पता ये चलता है अगर हमको शैतान को पटकना है, चाहे वो छोटा शैतान हो चाहे बड़ा शैतान हो, खुलूस की ज़रूरत है, इखलास की ज़रूरत है, इबादत में इखलास की ज़रूरत है। तो खुलूस किससे कहते हैं, इखलास किससे कहते हैं? बहरहाल मुझे बच्चों को एक जुमला अर्ज़ करना है, अपना खुतबा तमाम करना है, वरना बातें बहुत होती हैं, इसीलिए जुमा इसीलिए है, ज़रा हम एहसास करें। तो मौला ये कायनात अमीरुल मोमिनीन अहले इब्न अबी तालिब इरशाद गिरामी है कि किसको कहते हैं खलूस? फरमाते हैं तूबा लिमन अखलसल इबादह वद्दुआ लिल्लाह। मुबारक मुबारक उस इंसान के लिए जिसने अपनी इबादत को, अपनी दुआ को खालिस अल्लाह के लिए किया, खालिस अल्लाह के लिए, उसमें कोई मिलावट नहीं, उसमें कोई शायबा नहीं। ये खालिस करना क्या हुआ? फरमाया मौला अली सलातुस्सलाम ने खालिस करना ये है, मन लम यशगल हो, उसको अपनी तरफ उसके दिल को मशगूल नहीं करता है जो वो अपनी आंखों से देखता है। यानी आंखों से अगर कुछ भी देखता रहे, दिल उसका खालिक के साथ रहता है, दिल उसका खालिक के साथ रहता है, और कुछ भी सुनता रहे
कान उसके बाहर हैं मगर जिक्र खुदा बार बार करता रहता है। वलम यहजन कल्बो, उसका दिल कभी अपना उसका दिल गमकीन नहीं होता है जब वो दूसरे को देखता है कि अल्लाह ने कोई नियामत उसको दी है। गैरों को कुछ भी मिला हो, अरे गैरों के पास गाड़ी है तो हैने दीजिए, आप अल्लाह से राबिता कीजिए। गैरों के पास कुछ भी हो तो अगर गैरों के पास कोई भी नियामत है आप देख रहे हैं तो आप शुक्र कीजिए अल्लाह का कि आपके पास उससे बड़ी नियामत है, वो अगर ये है कि खलूस आपके पास है। लिहाजा अजीज़ो मेरे दोस्तों, इस कायनात में यही तकवा की बुनियाद है। तकवा की बुनियाद पर अपनी इमारत को बनाना है, उसमें बस खालिस अल्लाह की रजा को रखिए। जब आप अल्लाह की रजा को रखेंगे हर वक्त आप शैतान को पटकते रहेंगे। परवरदिगार आलम हमें तौफीक इनायत फरमाए, हम शिकायत के शैतान के मुकाबले में कामयाब रहें, ख्वाहिशात के मुकाबले में कामयाब रहें और हवा व हवस के मुकाबले में कामयाब रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलिद वलम युलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الأول فلا شيء قبله والآخر بلا شيء بعده، ثم الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الغر الميامين المنتجبين الأكرمين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فاتقوا الله حق تقاته وَعَلَّمُ أَنَّ الدُّنْيَا دَارُ فَنَاءٍ وَالْآخِرَةُ دَارُ بَقَاءٍ قَالَ اللَّهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى بسم الله الرحمن الرحيم ومن يعظم شعائر الله فإنه من تقوى القلوب صلوات بر محمد وآل محمد وَعَلَّمُ أَنَّ حُبَّ عَلِيِّ بْنِ أَبِي طَالِبٍ رَأَسُ التَّقْوَى فَصَلُّوا عَلَى مُحَمَّدٍ وَآلِ مُحَمَّدٍ اللهم صل على والصلاة والسلام على آل الأمير المؤمنين اللهم صل على محمد والصلاة والسلام على فاطمة سيدة نساء العالمين اللهم صل على محمد والصلاة والسلام على الحسن بن علي الأمير المؤمنين اللهم صل على محمد ثم الصلاة والسلام على الحسين الشهيد المظلوم اللهم والصلاة والسلام على علي بن الحسين زين العابدين محمد بن الباقر وجعفر بن محمد الصادق موسى بن جعفر القاسم وعلي بن موسى الرضا ومحمد بن المتقي الجواد وعلي بن محمد الهادي النقي والحسن بن علي العسكري ثم الصلاة والتحية والإكرام على مولانا وسيدنا مقتدانا إمام زماننا هذا الحجة ابن الحسن العسكري اللهم صل على محمد اللهم عجل فرجا وهلك آدا واجعلنا من آوانه وأنصاره وعشاه وارزقنا رعيته عباد الله عباد الله أوصيك ونفسي بتقوى الله بندگان الهي میں نے عرض کیا آپ کی خدمت میں کہ ہماری زندگی کی بنیاد تقوی الہی پر ہونی چاہیے اور تقوی الہی جس کے پاس ہے اس کی زندگی بہت مضبوط ہے مگر یہ تقوی کیسے حاصل ہوگا میں نے ایک رخ عرض کیا آپ کی خدمت میں اخلاص لیکن اگر آپ تقوی کا مرکز چاہتے ہیں مکمل تقوی تقوی یعنی حفاظت اپنی حفاظت گھر کی حفاظت سوسائٹی کی حفاظت معاشرے کی حفاظت ملک کی حفاظت دنیا کی حفاظت اگر آپ یہ حفاظت چاہتے ہیں تو یہ تقوی کہاں سے حاصل ہوگا قرآن مجید آواز دیتا ہے وَمَنْ يُعْظِمْ شَعَائِرَ اللَّهِ جو شعائر اللہ کا احترام کرتا ہے جو شاعر اللہ کی تعظیم کرتا ہے فَإِنَّهُ مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ تو سمجھ لینا اس کا دل تقوی سے بھر چکا ہے اگر آپ اپنے دل کو تقوی سے بھرنا چاہتے ہیں تو ہمیں شاعر اللہ کا احترام کرنا چاہیے تو شاعر اللہ کی حقیقت یہی ہے عزیزان گرامی اسی لیے دنیا کو ہم دعوت دے رہے ہیں
जिसकी वजह से यह दुनिया इस वक्त जहन्नम बन गई है। हर इंसान सलामती चाहता है, हर इंसान अमन चाहता है, वो किसी भी मजहब से ताल्लुक रखता हो। इसलिए कुरान मजीद आवाज देता है, लाइक रफिद्दीन, आप किसी को अपने दीन में मजबूर नहीं कर सकते हैं, तो मेरा दीन कबूल करो। नहीं, ये दुनिया खुदा की है, जो भी मखलूक इलाही है, जो भी मखलूक खुदा है, बहरहाल उसको इस दुनिया में ज़िंदगी बसर करने का हक है। बहरहाल आप अपने अपने उसूल हैं, ये इस्लाम का उसूल है। हाँ, अब अगर कोई मर्ज़ फैलाने वाला ऐसी बीमारी हो कि वो फैल जाए मर्ज, तो उस वक्त जो है उस हाथ को काटना ही पड़ता है। उसके लिए इस्लाम में जहाद ज़रूरी है। सलावत भेजिए पर मोहम्मद, जहाद ज़रूरी, यानी जहाद ऑपरेशन है। जहाद उस अज़ू को अलग करना है जो बीमार हो चुका हो और वो बीमारी फैला रहा हो, यकीनन। मगर जहाद के मतलब ये नहीं है आप किसी को कहेंगे साहब नहीं आप मेरी बात मान लीजिए, आप मेरी बात मान लीजिए, नहीं। बहरहाल, बल्कि मैं आप बुज़ुर्गों को पहले इस जरिए इसे पैगाम भी देता हूँ, देना भी चाहता हूँ, हमें ज़रा हकायक को तस्लीम करना चाहिए कि अल्हम्दुलिल्लाह वमन युअज़्ज़िम शाइरल्लाह, जो शाइरल्लाह की अजमत करेगा, तअज़ीम करेगा, एहतराम करेगा, उसका दिल तकवा इलाही से भरा हुआ है। अभी शाइरल्लाह क्या है, किसकी अजमत, चनांचे कुरान मजीद ने इसी तरह इशारा किया है कि शाइरल्लाह मुख्तलिफ चीज़ें हैं। ये वक्त भी हो सकता है, ये इज्तिमा भी हो सकता है। शाइरल्लाह ये जमादात में भी से है, इन्हें ठोस चीज़ों में से भी और हैवान जानदारों में से भी शाइरल्लाह हो सकता है। इन्हें कुरान मजीद कहता है इन सफ़ा वल मरवा मिन शाइरल्लाह, दो पहाड़ियाँ, इन्हें जमा दो चीज़ें, ये नहीं कहा यही दो जो शाइरल्लाह हैं, नहीं, मिन शाइरल्लाह, ये शाइरल्लाह में से है, इन्हें इसके अलावा भी बहुत सी चीज़ें शाइरल्लाह हैं, या कुर्बानी का जानवर। बहरहाल ये फ़लसफ़ा आपको अपनी जगह पर अल्हम्दुलिल्लाह मालूम है, मतलब यही जुमला अर्ज करना है, शाइरल्लाह क्यों इसको कहते हैं, शाइरल्लाह के मन क्या होते हैं। भाई अल्हम्दुलिल्लाह ये जुमा आज है, ये क्या है, ये शाइरल्लाह है। ये नमाज जुमा क्या है, ये शाइरल्लाह है। माह मुबारक रमज़ान क्या है, शाइरल्लाह है। शाइरल्लाह देखिए दो चीज़ें इंसान के पास, एक है इल्म, ये इल्म होना चाहिए। बार बार हमको कहा जाता है इल्म हासिल करो, इल्म हासिल करो, इल्म हासिल करो, अब अल्हम्दुलिल्लाह तो एक इल्म होता है। जिस चीज से इंसान को इल्म हासिल होता है उसको कहते हैं अलामत। यानी भाई इस चीज की अलामत क्या है, ये अलामत है। कोई कहता है कि इसको, अरे हमारे घर आ जाओ, तो कहते हैं तुम्हारे घर की अलामत क्या है, कहते हैं फलां चौराहे पर पहुंचो, वहां ऐसा है, ऐसा है, यानी वो चीज लगी हुई उसके जरिए तुम मेरे घर तक पहुंच सकते हो, इसको कहते हैं अलामत। अलामत से हमको इल्म हासिल होता है, लेकिन इल्म काफ़ी नहीं, बल्कि इंसान की फिक्र बुलंद होनी चाहिए। तो इंसान के फिक्र को शऊर कहते हैं। तो ये शऊर कहाँ से पैदा होगा, ये शऊर कैसे होगा, चनांचे इसीलिए कुरान मजीद कहता है वला तकूलु लिमन युक्तल फी सबीलिल्लाह अमवाता, उनको मुर्दा न कहो जो दर रहे खुदा कत्ल किए गए, बल अहया, वो जिंदा हैं, वलाकिन ला तशऊरून, तुम्हें शऊर नहीं। इल्म तो है, किताबों में पढ़ा है, मजलिसों में सुना है, इधर उधर तकरीरें आपने सुनी है, इल्म तो है मगर शऊर नहीं है। तो जिस चीज से इल्म हासिल होता है उसको अलामत कहते हैं, जिस चीज से शऊर इंसान को पैदा होता है उसको शईरा कहते हैं, उसी की जमा शाइरुल्लाह। सलावत भेजिए पर मोहम्मद, मगर आज़ीज़ जाने ग्रामी, यानी जो चीज़ आपके शऊर को खुदा तक पहुँचा दे, शऊर इतना बुलंद हो जाए कि आप खुदा तक पहुँचेंगे, आप खुदा की मारिफत हासिल करेंगे, उसको कहते हैं शाइरल्लाह। कितनी अहमियत है इसका एहतराम कीजिए जुबा को, यह शाइरल्लाह की कितनी अहमियत है आज़ीज़ जाने ग्रामी। और ख़ास तौर पर इसमें शाइरल्लाह मैंने अर्ज कला किया वला तकूलु लिमन युक्तल, जो कत्ल किया गया उसको मुर्दा न कहो, बल्कि तुम वो जिंदा है, तुम्हें शऊर नहीं, इसके लिए शाइरल्लाह चाहिए। बस एक जुमला मुझे अर्ज़ करना है, आज भी अखबार में आया होगा, आपने देखा होगा, यही वजह है उन कौमों के पास हर वक्त चल रहा, अरे ये चीज़ हमारी है। मतलब आप देखिए यहूदी या इसराइल इस वक्त घर, कभी उस मस्जिद पर, कभी इस कब्र मुबारक पर, कभी ये क्यों, ऐसा क्यों है। हालांकि कल भी एक दिन था ईसाइयों का, बस ठीक है भाई, ईसाइयों का त्यौहार है, हम इसे इनकार नहीं करते, बारह लोगों का अपना ये तरीका है। लेकिन इसी तरह जो हमारे मकतब में, हमारे मजहब में,
हमारे अकायद में जो दिन हैं, जो चीज़ें हैं जो हमको शऊर अता करती हैं, इनकी बुलंदी को महसूस कीजिए। एक सलावात भेजिए पर मोहम्मद। और सबसे बड़ा शायरुल्लाह यही है अल्हम्दुलिल्लाह जिस दौर से आप गुजर रहे हैं, यानी ये आयाम अजा, ये मातम के दिन, ये आज़ादारी, इसमें जो भी चीज़ है ये शायरुल्लाह है। ये मजलिस हो, अलम हो, इमामबाड़ा हो, जुलूस हो, उठना हो, बैठना, ये सब शायरुल्लाह है। ये सब हमको पहुंचाते हैं किसी कमाल तक। और इनकी इतनी अहमियत है, मैं तफसील में नहीं जाऊंगा, मगर आपके जहन को बेदार करने के लिए, इतनी अहमियत है इन चीज़ों की, जिन कौमों के पास नहीं है उन कौमों ने नकली शायरुल्लाह बनाए हैं। क्यों? वो भी महसूस करते हैं तब तक तहजीब नामुकम्मल है, तब तक हयात नामुकम्मल है, तब तक ज़िंदगी नामुकम्मल है। ज़रा से बाहर तवज्जो कीजिएगा, देखिए यही यहूदी इस वक्त क्यों मुसलमानों के ख़िलाफ़ इतना, और इस बैतुल मुकद्दस के ख़िलाफ़ क्यों इतना। बस मसला इतना ही है कि कुरान मजीद हमें आवाज़ दे रहा है कि खलीलुल्लाह को हुक्म हुआ कि आप कुर्बानी पेश कीजिए। तो जनाब इब्राहिम ने कुर्बानी पेश की, किसकी कुर्बानी पेश की भाई? कुरान मजीद में तो ये नहीं लिखा है इस्माइल की, आप दिखा सकते हैं कहीं? नहीं दिखा सकते कुरान में इस्माइल की कुर्बानी। अब अगर अज़ीज़ाने ग्रामी, इसी वजह से कुर्बानी की इतनी अहमियत है, यहूदी इस कुर्बानी को अपने नाम लिखना चाहते हैं। अगर आप मुताला करेंगे, शायद मेरी बात आप तक पहुंच रही है कि नहीं पहुंच रही है, इसमें कोई शक नहीं। जनाब इब्राहिम के दो बेटे थे, एक थे जनाब इस्माइल और एक थे जनाब इसहाक। और हमारे अकायद के एतबार से, तारीख के एतबार से कुर्बान कौन हुआ? हजरत इस्माइल ज़बीहुल्लाह कुर्बान किए गए। हजरत इस्माइल मुसल्लम हकीकत है, इसे कोई इनकार नहीं कर सकता, मगर चिनांचे जिसको परवरदिगार आलम ने कुर्बान करने को कहा, जनाब इब्राहिम को हुक्म दिया, उसके लिए पहले ही ऐलान हुआ था वबशरनाहु बिगुलामिन हलीम, हम बशारत देते हैं जनाब इब्राहिम को एक लड़के की, ऐ इब्राहिम आपको लड़के की हम बशारत दे रहे हैं, बशरना। चुनांचे बशारत का लफ्ज़ जो है, अब तलाश करना है ये कौन सा लड़का है। तो हमारे एतबार से मुसल्लम है कि जनाब इस्माइल हैं। थोड़ा तवज्जो फरमाइएगा, मैं क्या बात आप तक पहुंचाना चाहता हूं, क्योंकि कल क्रिसमस था, हमारी जिम्मेदारी भी क्या है। तो अज़ीज़ाने ग्रामी, मगर दूसरी जगह कुरान मजीद कहता है वबशरनाहु बिइसहाक नबिया, हमने बशारत दी इसहाक की। चनांचे लफ्ज़ बशारत इसहाक के साथ इस्तेमाल हुआ, लिहाजा यहूदियों का मूरिस आला है इसहाक, लिहाजा उन्होंने फौरन कहा नहीं, जो कुर्बानी है वो इस्माइल की नहीं, वो इसहाक की है। यानी जो इसहाक कुर्बान नहीं हुए उसको कुर्बान करना चाहते हैं यहूदी, काहे के लिए? वो भी अंदाज़ा करते हैं कुर्बानी के बगैर दीन नामुकम्मल है। मैंने क्या उनको ज़रूरत है भाई लड़ाई झगड़ा करने की? नहीं साहब, ये हमारी कुर्बानी है, हमारी कुर्बानी, हमारी कुर्बानी है, हैं? अपने नाम लिखते हैं, अरे ईसा कुर्बान किए गए। क्यों? वो जानते हैं जिस कौम में शहादत नहीं होती, जिस कौम में शहादत नहीं उसकी ज़िंदगी भी नाकिस है, वो मुआशरा भी नाकिस है, चाहे कितनी ही तरक्की याफ्ता हो। मुताबिक ये तो यहूदियों का हाल हुआ, ईसाइयों का हाल कल मैंने मजलिस में इशारा किया था ना, आप बताए हर ईसाई गले में लटके हुए हैं। क्या वो लटका हुआ क्या कहते हैं उसको? अरे भाई आप ही बोलिए, नक्ते। ये नक्ते क्यों लगा? ये क्या है, ये क्या है? ये ऐलान है कि ईसा कुर्बान किए गए। बताए ईसा कुर्बान हुए? कुरान कहता है मौसलबू, उसको कोई फांसी नहीं दी गई, वो जिंदा है। लेकिन नहीं, वो ईसा को कुर्बान कर रहे हैं। क्यों कुर्बान कर रहे हैं? इसलिए कुर्बान के बगैर चाहे कितनी ही तहजीब हो, कुर्बानी के बगैर चाहे चांद पर पहुंच जाओ, वो खुद इस बात का इकरार करते हैं जिस कौम में कुर्बानी नहीं होती है उस कौम की जिंदगी नाकिस है, समाज नाकिस है, सोसाइटी नाकिस है, चाहे चांद पर पहुंच जाए, चाहे मर्रिख तक पहुंच जाए। लिहाजा नकली कुर्बानी, अरे ईसा कुर्बान किए गए, नकली कुर्बानी। मुतवज्जे हैं कि नहीं? आप बताइए, जिन कौमों के पास कुर्बानी नहीं, जो दुनिया को दर्ज देते हैं, तब तक जिंदगी नाकिस है जब तक कुर्बानी न हो। अब ये मुसलमानों की बदनसीबी है जो सबसे बड़ी कुर्बानी के जिक्र पर पर्दा डाल रहे हैं।
कल का दिन, कल का दिन क्या था? कल का दिन भी यही था, जिक्र का दिन। तो अजीजो अब हमें देखना है यहूदी जिस चीज का दावा करते हैं वो सही है, है सही नहीं सही है, क्यों नहीं? इसलिए हम देखते हैं कि जिस चीज जैसे चक्रबा कोई भी चीज हो उसके अपने असरात होते हैं। तो जनाब इब्राहिम औला नबीना वालेसलाम का बेटा इस्माइल कुर्बान हुआ या इसहाक? अगर इसहाक कुर्बान हुए होते तो उसकी निशानियां इसराइल में होती हैं। बताइए कहीं है, कहीं है इसराइल में, फिलिस्तीन में कहीं इसहाक की कुर्बानी की कोई निशानी है? नहीं, बल्कि कुर्बानी की जितनी निशानियां हैं वो सब मक्के में हैं। और मक्के में कौन था जनाबे? इस्माइल आला नबीना वालेसलाम। और सबसे बड़ी दावत मैं देता हूँ, अगर आपके पास कुर्बानी थी आज तक आपने क्यों नहीं कुर्बानी मनाई? और हम अल्हम्दुलिल्लाह कब से ईद कुर्बान मनाते हैं। तो इस ईद कुर्बान का मनाना और मक्के में जाना, वहाँ तवाफ करना, वहाँ सही करना, वहाँ पत्थर मारना, ये सब इस बात की दलील है कि ये इस्माइल की कुर्बानी थी, ये इसहाक की कुर्बानी नहीं थी। मगर अजीज़ान गिरामी, इस्माइल की कुर्बानी भी नाकस थी, इस्माइल की कुर्बानी नाकस थी, इसीलिए कुरान ने कहा वफदैनाहु बिज़िबिन अज़ीम। अब मैं ज़िबे अज़ीम पर बहस नहीं करूँगा, वक्त नहीं रहा, बस इतना ही अहन आरज़ करना चाहता हूँ, इन चीज़ों की हिफाजत कीजिए, इस कुर्बानी की, इस शहादत की, इसके ज़िक्र की हिफाजत कीजिए। अगर आप इसके ज़िक्र की हिफाजत अल्हम्दुलिल्लाह करेंगे तो हम जिंदा रहेंगे। ज़िक्र हमारा मोहताज नहीं है, हम ज़िक्र के मोहताज हैं। हुसैन हमारा मोहताज नहीं है, हम हुसैन के मोहताज हैं। कुर्बानी हमारी मोहताज नहीं है, हम कुर्बानी के मोहताज हैं। वैसे वरना कोई भी कुर्बानी देगा, आप अंदाज़ा कीजिए, यही बस आपसे सिर्फ एक कुर्बानी का उनके मुतालबा किया जा रहा है, तकवा। इन्हें अपने नफ्स को कंट्रोल में रखिए, अपने ख्वाहिशात को कुर्बान कीजिए, अपने ख्यालात को कुर्बान कीजिए, अपने जज्बात को कुर्बान कीजिए। ये न कहिए कि मैं कहता हूँ, ये नहीं कहते कि मैं सोचता हूँ, बल्कि ये कहिए हुसैन क्या कहते हैं, या कहिए कहिए कि हुसैन क्या चाहते हैं, हुसैन हमसे क्या मुतालबा करते हैं। बस एक जुमला हुसैन हमसे अब मुतालबा कर रहे हैं, हल में नासिरिन यंसुरना, है कोई जो मेरी मदद करे, है कोई जो मेरी मदद करे। और नबी ने दुआ दी थी अल्लाह मंसूर परवरदगार उसकी मदद करना जो आले मोहम्मद की मदद करे, ये नहीं कहा उसकी मदद करना जो आले मोहम्मद से मदद मांगे। अरे मदद मांगिए तो, मगर आप भी तो मदद कीजिए। लिहाजा इस दौर में हमें इस शायरुल्लाह को ज़िंदा रखना है उस तरीके से जिस तरीके से औले मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने हमको सिखाया। ये हमारे पास एक सरमाया है, चाहे आशूरा हो चाहे अज़ा हो। इसीलिए इमाम खुमैनी रज़वानुल्लाह अलैह फरमाते थे, हमारे पास सबसे बड़ा सरमाया आशूरा है, सबसे बड़ा सरमाया अज़ादारी है, सबसे बड़ा सरमाया मातमदारी है। खुदावंद आलम को तौफीक दे। यही वजह है जहाँ आशूरा है जहाँ अज़ादारी है, दुनिया उनसे डरती है, वो किसी से डरते नहीं चाहे कितनी ही तरक्की हो। खुदावंद आलम को तौफीक दे। परवरदिगार तुझे वास्ता है मोहम्मद आले मोहम्मद का, परवरदिगार अहले बैत अलैहिस्सलाम का वास्ता जहाँ जहाँ भी कोई मोमिन मुसलमान है उसकी जान माल इज्जत आबरू की हिफाजत फरमा। फरमा परवरदिगार जो दुश्मनान इस्लाम हैं अगर काबिल हिदायत हैं उनकी हिदायत फरमा, अगर काबिल हिदायत नहीं उनके शर से मुसलमानों को महफूज रखना, उनसे शर से मोमिनीन को महफूज रखना। परवरदगार हमारे बच्चों को जो इस वक्त तालीम में हैं मशगूल हैं, परवरदगार हर मंजिल पर उनको कामयाबी इनायत फरमा। परवरदगार मोमिनीन मोमिनात और मुस्लिमीन मुस्लिमात की बुलंद इज्जत की बुलंदी इनायत फरमा। परवरदगार हमारे इमाम के ज़ुहूर में ताजिल फरमा। परवरदगार बिजाह मोहम्मद वाले हमको आज़ादारान इमाम हुसैन में शामिल फरमा। जितने बीमार हैं उनको शफाई कुल्ली इनायत फरमा और उनको शफाई आजल से मुशर्रफ फरमा। परवरदगार हमारी सबसे बड़ी दुआ यही है कि हमारे दिलों को मोहम्मद आले मोहम्मद के नूर से मुनव्वर फरमा। जो मोमिन मोमिनात चले गए उनके कबूर को मुनव्वर फरमा, उनकी रूह को मसरूर फरमा। बहक अल्लाहुम्म सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना आतैनाकल कौसर فصل لربك وانحر ان شانئك هو الابتر।